सो हे व्हाट अप गाइस, दिस इज तनय। वेलकम टू द न्यू वीडियो। तो जैसे कि आपने थंबनेल और टाइटल में देख ही लिया होगा कि इस वीडियो में क्या होने वाला है। तो यस, मेरा ये जो माइक है माउनो AU-A03, इसकी अपन इस वीडियो में अनबॉक्सिंग करने वाले। और ये वीडियो में अपन क्या क्या डिस्कस करेंगे माइक के बारे में वो आपको पहले ही बता देता हूँ। तो सबसे पहले तो अपन इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे। इसके अंदर क्या क्या चीज़ें आपको मिल जाती है माइक के साथ वो मैं आपको बताऊँगा। इसके बाद इसे अपन सेटअप कैसे करना है माइक को वो सेटअप बताऊँगा। और मैंने यही माइक क्यों लिया, इससे ऊपर वाला वर्जन मतलब माउनो AU-A04, ये वाला भी वर्जन है इसके ऊपर वाला, तो मैंने वो क्यों नहीं लिया और यही क्यों लिया ये अपन डिस्कस करेंगे। और ये माइक फ़ोन के साथ यूज़ होता है कि नहीं वो भी अपन इस वीडियो में देखेंगे। तो वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे फर्स्ट अपन माइक की अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। इसके अंदर आपको क्या क्या चीज़ें देखने मिलती है वो आपको दिखा देता हूँ। तो ऐसा कुछ आपको पैकेजिंग मिलता है माइक का, एकदम प्रीमियम क्वालिटी का पैकेजिंग है, बॉक्स वगैरह। ये साइड आपको फीचर्स वगैरह देखने मिलते हैं कि क्या क्या फीचर्स हैं माइक में। तो अभी अंदर से दिखाता हूँ आपको। सबसे पहले तो आपको ये कार्ड मिल जाता है। उसके बाद ये अपना यूज़र मैनुअल है। इसका कुछ काम नहीं है मेरे को, क्योंकि मुझे तो पता है कैसे इसको लगाना वगैरह, सेटअप वगैरह कैसे करना है मुझे पता है। इसके बाद ये ऐसा अंदर से आपको देखने मिलता है। तो इसको बोलते हैं कुछ विंड शील्ड या विंड फिल्टर, ऐसा कुछ बोलते हैं, जिससे बाहर का नॉइज़ वगैरह अंदर नहीं जाता। उसके बाद ये अपना पॉप फिल्टर, इसके अंदर का आपको दिखा देता हूँ कैसा दिखता है। ऐसा कुछ आपको पैकेजिंग मिलता है। उसके बाद सबसे पहले तो ये आपको जो है स्टैंड मिल जाता है जिसके ऊपर माइक वगैरह पूरा लगेगा। उसके बाद ये आपको शॉक माउंट मिल जाता है। इसके अंदर माइक अटैच होगा, जो कि ऐसा प्रेस करने पे खुलता है। उसके बाद ये वाला जो चीज़ है ये आपके टेबल में लगेगा। ये सब आपको मैं अभी आगे वीडियो में बताऊंगा कैसे इसको सब सेटअप करना है। इसके बाद ये आपको ये वायर मिल जाता है, जो कि ये XLR केबल है टू ये इनपुट जो आपके लैपटॉप या फ़ोन में लगेगा। उसके बाद ये आपको एक ये सबसे मेन चीज़ है, इसको वायर स्प्लिटर बोलते हैं, जिसमें एक होता है माइक के लिए और एक होता है ईयरफोन के लिए। मतलब जो अगर समझो अपन रैप वीडियो वगैरह शूट कर रहे हैं तो उसके लिए अपने को बीट भी सुनाया जाना चाहिए। तो एक में आपको ईयरफोन लगाना है और एक में ये माइक का जो ये वाला पिन है, ये पिन माइक वाले में जाएगा। और सबसे मेन चीज़ अभी जो है माइक, तो ये कुछ ऐसे प्लास्टिक में आता है। तो अभी इसको अनबॉक्स करते हैं। ये सबसे मेन चीज़ है, कुछ ऐसे माइक है, देख सकते हो पूरा सब मेटल है, कुछ भी प्लास्टिक नहीं है। और एकदम हेवी भी है और क्वालिटी भी एकदम फुल मैट ब्लैक, एकदम प्रीमियम लगता है। मतलब इस प्राइस रेंज में तो बहुत अच्छा है माइक है, मैं आपको सजेस्ट करूँगा। आगे आप इसकी ऑडियो टेस्टिंग भी सुन सकते हो, इसका मतलब ऑडियो वगैरह कैसे आता है माइक का। तो अभी इसका अपन सेटअप शुरू करते हैं। सो ये मेरा टेबल है और मैं इस पे अपना माइक सेटअप करने वाला हूँ। तो अगर आपको ये माइक लेना है तो इसके लिए आपका टेबल कुछ ऐसा होना चाहिए, जो ये ऊपर वाला साइड रहता है इसको डेस्क बोलते शायद, तो ये डेस्क बाहर होना चाहिए। मेरा डेस्क बाहर है, लेकिन अगर मैं यहाँ पर लगा दूँगा तो मेरा ड्रॉवर नहीं खुलेगा, तो मुझे ड्रॉवर को खोल के उसके अंदर लगाना पड़ेगा। तो सबसे पहले तो ये आपको पूरा ऐसा ऊपर मिलेगा, तो इसको अपन खोल के ऐसा लूज़ कर सकते हैं, जितना बड़ा हो सकता है उतना, जितना आपका डेस्क का साइज़ है उतना। तो मैंने ये लूज़ कर लिया। अब इसको ऐसे अंदर डाल के इसको फिर से टाइट करना है। तो वो मैं अभी करके दिखाता हूँ। तो ये वाला पीस मेरा माइक का लग चुका है। आप देख सकते हो मैंने एकदम बहुत ज़्यादा टाइट कर दिया है इसको, क्योंकि हिलना नहीं चाहिए, क्योंकि ये अपने माइक का बेस है। अगर यही लूज़ रखा तो माइक कभी भी गिर सकता है और डैमेज हो सकता है।
तो इसका आप ध्यान रखें कि ये वाला एकदम टाइट कर देना आपको नीचे से। सेकंड जो है, ये जो है माइक का स्टैंड, जो कि पूरा ऐसा मूव होता है। इसमें भी आपको 2-3 चीज़ें मिल जाती है, जैसे कि अगर आपने ये लूज़ किया तो ये सिल्वर वाला पार्ट मूव होगा। ये जो सिल्वर वाला पार्ट है, इसके ऊपर आपका मेन जो माइक है वो आएगा, मतलब इस पर पहले शॉक माउंट आएगा, फिर उसके अंदर माइक जाएगा, जो आप आगे वीडियो में देखोगे ही। तो फिलहाल तो मैं इसको टाइट रख रहा हूँ। और ये जो चीज़ है ये भी आप लूज़ कर सकते हो, जिससे ये इजीली मूव होगा। पर मैं तो कहूँगा इसे आप छेड़ना नहीं चाहता, क्योंकि ये सिर्फ बॉक्स के अंदर जो रखने के लिए रहता है, इसलिए ये अपन टाइट करते हैं। ऐसे यूज़ करने के लिए इसे कुछ ज़्यादा छेड़ना नहीं, जैसा है वैसा ही रखो। तो ये वाला जो पार्ट है ये जाएगा इसके अंदर, ऐसे चला गया। और अगर आपको ये अंदर डालना है तो पहले आपको ये जो नॉब है ये पहले लूज़ करना है। पहले तो आपको टाइट हुआ हुआ मिलेगा, तभी मैं पहले डाल के देख रहा था, तो मैंने पहले से ही लूज़ किया है। तो अब इसको ऐसे रख लेना है, फिर वापस टाइट कर लेना है। नेक्स्ट जो ये सिल्वर वाला पार्ट है, इसके ऊपर अपने को ये शॉक माउंट जो मिलता है ये डालना है। तो उसके लिए भी आपको ये इसके अंदर ऐसा चीज़ मिल जाता है, जो अगर अपन लूज़ करेंगे तो ये ऐसा ऐसा मूव होता है पूरा। तो इससे पहले तो अपन टाइट करके इस पर बिठा लेंगे। इसके ऐसा नट बोल्ट टाइप मिल जाता है, जो आपको यहाँ पर फिक्स करना है। तो ऐसे ही गोल गोल घुमा घुमा के ये पूरा ऐसा फिक्स कर लेना है। तो ये ऐसा कुछ फिक्स हो गया है मेरे इसमें, मेरे माउंट पे। तो ऐसे ही स्ट्रेट आना चाहिए। अगर आपका स्ट्रेट नहीं आ रहा है तो आप यहाँ से इसे लूज़ करके इसको ऐसे ऊपर नीचे जैसे आपको चाहिए वैसे आप इसे सेट कर सकते हो। तो मेरे ऐसा स्ट्रेट, मुझे ऐसे सीधा लग रहा है तो मैं अभी ऐसा रख रहा हूँ। तो ये ऐसा पूरा स्ट्रेट फिक्स होने के बाद इसके अंदर अपना जाने वाला है माइक। तो माइक कैसे डालना है आपको मैं वो बता देता हूँ। तो माइक का सबसे पहले तो आप ये समझ लो कि ये जो माउनो का लोगो है, और मतलब माइक के साथ आपको एक साइड माउनो का लोगो मिलता है और एक साइड प्लेन रहता है। तो ये जो माउनो का जो लोगो है, यहाँ से अगर आप बोलने जाओगे माइक में तो ही आपका वॉइस ये माइक कैप्चर करेगा। अगर आप ये साइड से बोलोगे माइक में तो माइक वॉइस अच्छे से कैप्चर नहीं करेगा। तो जब भी आप ये अगर आप फिक्स करो तो आप ध्यान रखना कि माउनो का लोगो आपके फेस की तरफ आना चाहिए, जहाँ से आप बोलने वाले हो। तो अभी इसे फिक्स कैसे करना है वो बता देता हूँ। तो ये जो शॉक माउंट मिलता है आपको, इसके साथ ये ऐसे 2 क्लिप जैसा मिलता है, वो ऐसा प्रेस करना है। प्रेस करोगे तो इसके अंदर ऐसे ही रख देना है, तो अपने आप अंदर चला जाएगा माइक। तो ऐसे ही धीरे धीरे प्रेस करना है और माइक ऐसे रख देना है, इजीली चला जाता है अंदर। तो अब एकदम फिक्स हो चुका है, आप देख सकते हो एकदम टाइट फिक्स हो जाता है माइक। तो ऐसा कुछ फिक्स हुआ है। तो इसके साथ आपको जो वायर मिलता है, केबल बोलते हैं इसको शायद, केबल। तो ये इसमें आपको XLR इनपुट मिलता है, XLR आउटपुट मिलता है। आउटपुट इनपुट क्या बोलते हैं मालूम। इसके साथ आपको एक साइड XLR केबल मिलता है और एक साइड ये वाला पिन, जो आपके लैपटॉप या फ़ोन में चला जाएगा। तो ये XLR केबल आपको इसके अंदर लगा देना है। पहले इसको तो खोल लेता हूँ मैं। ये काफ़ी आपको लंबी मिल जाती है वायर। तो इसके लिए आपको यहाँ पर ऐसा दिया रहता है बटन टाइप, जो आपको प्रेस करना है और इसके अंदर लगा देना है। ये जो बटन वाला साइड है वो अपने साइड रखना है और ऐसे करके हो गया फिक्स। बस इतना ही, ये बहुत सिंपल है। और उसके आगे जो ये वाला साइड रहता है, अभी इसका जो एक मेन चीज़ है, इसको मैंने आपको बोला था कि ये वाला जो है इम्पोर्टेंट है। तो ये वाला जो साइड है, ये वाला पिन, ये जाएगा आपका माइक वाले इसमें। तो ये पिंक वाला जो रहता है, पिंक वाला, इसके अंदर ये वाला पिन चला जाएगा। और ये वाला जो पिन रहता है ये आपके फ़ोन या लैपटॉप में चला जाएगा। और यहाँ पर आप ईयरफोन वगैरह लगा सकते हो, ईयरफोन, हेडफोन, जिससे आपको लैपटॉप या फ़ोन का म्यूज़िक वगैरह सुनाई देगा रिकॉर्डिंग के टाइम।
तो ऐसा ही कुछ सेटअप था जो मेन था। अभी इसके ऊपर अपना वो जो क्या पॉप फिल्टर बोलते हैं या विंड फिल्टर बोलते हैं वो लगाना बाकी। अभी वो भी कैसा लगाना है आपको दिखा देता हूँ। विंड कैप बोलते हैं इसको। हाँ, अभी याद आया मेरे को कि इसको विंड कैप बोलते हैं। तो ये विंड कैप आपको इस पर लगाना रहता है। तो इसके लिए आप देख सकते हो ये विंड कैप जो ऊपर का साइज़ है माइक का उससे थोड़ा बड़ा है। तो पहले तो आपको ये माइक को थोड़ा सा ऊपर ले लेना है, ऐसे थोड़ा सा ऊपर ले लिया। फिर इसके अंदर ये जो विंड कैप है वो अंदर चले जाएगा। एकदम अच्छे से ये बैठ चुका है। तो ये जो था विंड कैप बैठ गया है। अभी आपको बताता हूँ कि पॉप फिल्टर कैसा लगाना है। तो ये है पॉप फिल्टर जिस पे आपको ये कहाँ पे गया माओना का ब्रांडिंग वगैरह मिल जाता है। ये भी आपको बहुत अच्छे क्वालिटी का मिलता है। ये फुल मेटल में है और ये पूरा ऐसा बैंड वगैरह होता है एकदम अच्छे से प्रॉपरली एकदम। तो इसमें भी आपको ये ऐसा नॉब मिल जाता है जिससे आपको ये पूरा लूज़ कर लेना है। पहले ऐसा नॉब मिलता है जो आपको पहले पूरा लूज़ कर लेना है। और ये जो लगने वाला है वो यहाँ पर लगने वाला है, यहाँ पर ऐसे या ऐसे जैसे आपको अच्छा लगे, जैसे आप इसमें कंफर्टेबल हो वैसा। तो पहले तो इसे लूज़ कर लेते हैं। यस, तो ये कम्प्लीटली लूज़ हो चुका है। अभी ऐसे जाएगा। ऐसे इसे पूरा बिठा के फिर टाइट कर देना है। तो इसे आप पहले टाइट कर लेना, फिर उसके बाद इसे मूव कर सकते हो। तो अभी अच्छे से टाइट हो गया है। तो इसे आप ऐसे जहाँ से आप बोलने वाले हो वहाँ पर ऐसा फिक्स कर लेना अच्छे से। तो यही अपना कुछ सेटअप था। एकदम कूल सेटअप लगता है, कम बजट में वो भी। तो आपको अभी फ्रंट से दिखा दो कि कैसा लग रहा है मेरा सेटअप। यस, तो कुछ ऐसा एकदम कूल सा अपना ये सेटअप लग रहा है, जो कि अभी ये वायर ऐसा शिप लटक रहा है। तो ये वायर बांधने के लिए भी आपको कुछ ऐसी चीज़ें मिल जाती है, ये जिससे आप ये वायर ऐसा लेके यहाँ पर इसे टाई कर सकते हो। इसमें पूरा वेलक्रो मिल जाता है जिससे आप चाहो तो यहाँ पर टाई कर सकते हो। पर मैं तो टाई नहीं करने वाला क्योंकि मेरा कुछ डेली का काम नहीं है माइक के साथ। मैं कभी कभी रिकॉर्डिंग वगैरह करता हूँ या फिर मेरे वीडियो वगैरह बनाना होती है तभी। सो यस, अभी अपन बात करते हैं कि मैंने यही वाला माइक क्यों लिया, जबकि मेरे पास इसके ऊपर वाला वर्जन जो कि मानो AUA04 वो वाला वर्जन भी था, पर फिर भी मैंने ये AUA03 क्यों लिया। तो उसके भी कुछ कारण है, जैसे कि इसमें आपको XLR इनपुट मिलता है और वो वाले AUA04 में आपको ये XLR इनपुट नहीं मिलता। कुछ अलग सा स्क्वायर टाइप में पिन रहता है जो ऑडियो क्वालिटी इतना अच्छा देता नहीं है। ऐसे मैंने दूसरे लोगों के वीडियोस में देख सुना है और थोड़ा सा नॉलेज मुझे भी है म्यूज़िक का। तो उसमें मैंने सुना है कि जो भी अच्छे अच्छे माइक्स रहते हैं उसमें XLR इनपुट वाले ही माइक सबसे बेस्ट होते हैं। और सेकेंडली उसके ये जो पिन मिलता है जो आपके लैपटॉप या फ़ोन में लगने वाला है, तो ये मानो AUA03 में आपको ये जो पिन है आप फ़ोन में वगैरह यूज़ कर सकते हो। तो ये फ़ोन में आप रिकॉर्डिंग वगैरह कर सकते हो। और वो वाले में आपको USB मिलता है जो आप खाली लैपटॉप में से रिकॉर्ड वगैरह कर सकते हो, वो फ़ोन में आप यूज़ नहीं कर सकते। तो यस, ये फ़ोन में यूज़ कर सकते, इसलिए मैंने AUA03 की तरफ बढ़ा हूँ। और प्राइस का भी डिफरेंस पड़ता है। ये जो है आपको मुझे वो मिला है 2800 समथिंग, 2886 ऐसा मुझे ये वाला माइक पड़ा है। इसकी प्राइस ऊपर नीचे होती रहती है, कभी 2700 में मिल जाता है, किन लोग को 3-3 हज़ार का मिलता है। तो वो आप थोड़ा रुक के बार बार चेक कीजिए अमेज़ॉन फ्लिपकार्ट पे कि कब कम प्राइस में मिल रहा है और तब बाय कीजिए। क्योंकि मैंने जब ले रहा था तभी 2700 का भी ये माइक था, पर मुझे 2800 का पड़ा क्योंकि मुझे थोड़ा जल्दी थी, मुझे चाहिए था माइक। तो मैंने 2800 में इसको लिया है। और वो जो AUA04 है उसकी MRP कुछ 4000 या 4500 की है, तो इतना मेरा बजट भी नहीं था, तो मैं इसकी तरफ ही बढ़ा। तो वो वाला माइक कैसा है कि 4500 देखे भी इतना अच्छा आपको उसके अंदर कुछ फीचर्स मिल रहे नहीं है। तो 3000 में आपको बहुत अच्छा खासा कुछ मिल जाता है।
जो जो क्वालिटी, जो जो आपको नेसेसिटी है फीचर्स की, वो तो आपकी चॉइस है। अगर आपको AUA04 भी पसंद आ रहा है तो आप वो भी ले सकते हो, पर मैं तो कहूँगा कि ये AUA03 बेस्ट है। तो अभी अपन ऑडियो टेस्टिंग करते हैं इसकी। अभी ये आप ये जो ऑडियो सुन पा रहे हो, ये वाला मैं सीधा माइक से रिकॉर्ड हो रहा है। तो मेरे आप क्वालिटी में डिफरेंस तो देख ही सकते हो। इस वीडियो में अभी तक के जो भी जितने भी क्लिप्स थे उसमें बहुत सारा नॉइज़ था, और अभी आप डिफरेंस देख सकते हो। अभी मेरे ख्याल से नॉइज़ बहुत कम आ रहा होगा इस माइक से। तो यस, ऐसा ही कुछ आपको डिफरेंस देखने मिलता है। और ऐसे माइक में सीधा बोलना पड़ता है। अगर आप साइड से अगर आप बोलने जाओगे, देखो अभी मैं यहाँ से बोल रहा हूँ या फिर दूर से कहीं से बोल रहा हूँ, तो माइक इतना लेता नहीं है ऑडियो। तो अभी अपन इसकी जो ये विंड कैप है, विंड कैप निकाल के आपको दिखाता हूँ कैसा डिफरेंस आता है। तो अभी विंड कैप निकाल के आपको कुछ ऐसा ऑडियो सुनाई देता है। और अभी मैं इसका ये जो पॉप फिल्टर है वो भी निकाल के आपको बताता हूँ कि इससे क्या डिफरेंस आता है। तो अभी मैंने पॉप फिल्टर पे हटाया है और अभी आप ऑडियो सुन सकते हो। अभी डायरेक्टली माइक से रिकॉर्डर है, बिना पॉप फिल्टर और बिना विंड कैप के। तो आपकी चॉइस है, आपको क्या रखना है, विंड फिल्टर रखना, पॉप फिल्टर रखना है या विंड कैप रखना है, वो आपके ऊपर है। पर मैं तो दोनों रखता हूँ। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करो, एंड चैनल पर आया तो सब्सक्राइब करके जाना। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। पीस आउट।